तो नमस्कार दोस्तों, तो मैं फिर आ गया हूँ एक वीडियो मतलब क्या, इसका ये कीबोर्ड का दूसरा पार्ट है ये। ठीक है, वही वाला कीबोर्ड है, एक या PSR E373 यामाहा का है। ठीक है, इसका प्रॉब्लम था साउंड नहीं आ रहा था। तो मैं पहले वाले वीडियो में तो बता दिया हूँ कैसे साउंड लाना है। ठीक है, अभी एक प्रॉब्लम है हुआ क्या, इधर जो देख रहे हैं आप लोग, इधर जो आउटपुट है, ये आउटपुट सेक्शन में कोई भी आउटपुट नहीं आ रहा है हम लोगों का। ठीक है, तो हम अभी क्या करेंगे, इसका आउटपुट ले आने के लिए हम एक काम करेंगे। और मैं पहले वाली वीडियो पे बता दिया था, मेरे पास जो IC था वो अभी अवेलेबल नहीं है। ये जो IC था, इसका ये जो मेरा IC है ये मेरे पास अभी नहीं मिल रहा है। ठीक है ना, अभी अवेलेबल नहीं है। लेकिन ये मैं एक ट्रिक लगा के इसको रिपेयरिंग करूँगे और आउटपुट भी लाऊंगी। सब कुछ फुल वीडियो इस वीडियो पे आप लोगों को मैं बताऊंगी, फुल डिटेल के साथ। ठीक है, और थोड़ा सा मेरे गला का प्रॉब्लम हो गया है, आप लोग समझ लेना। और थोड़ा सा हिंदी मेरा वीक है क्योंकि मैं बांगाली हूँ, আমি বাংলায় বলতে পারবো সব কিছু। ঠিক আছে, আপনারা ধৈর্য সহকারে শুনুন আর এখন দেখুন। ठीक है, मैं बोल रहा हूँ आप लोग सब लोग अच्छे से वीडियो देखना। ठीक है ना, फुल वीडियो देखना आप लोग, कोई भी स्किप या कुछ भी नहीं करने का मेरे पास। ठीक है, और एक बात, मैं जो वीडियो बता रहा हूँ आप लोग ये मान के नहीं चलेंगे जे मेरे प्रॉब्लम इधर से सॉल्व हो गया, आपके भी होगा। ठीक है ना, अब मेरे साथ भी कुछ भी प्रॉब्लम हो, आप मेरे साथ बात कर सकते हो, मेरे नंबर कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, आप लोग को मैं दिखाता हूँ, ज़्यादा बात हो गया तो सॉरी, ये थोड़ा सा आप लोगों को दिखा देता हूँ। ठीक है, वही वाला कीबोर्ड है। ठीक है, तो मैं अभी इसको चालू करूँगी, आप सुन सकते हो आवाज़, क्योंकि मैं इस इधर रिबन नहीं लगाया हूँ, इसका रिबन लगा है, ये सुन सकते हो। ठीक है, आवाज़ सुन सकते हो, इसमें सब कुछ अभी तो ठीक है। लेकिन एक IC भी नहीं है, उसके बाद भी ये चल रहा है। ये IC मैं खोल के रखा हूँ। ठीक है ना, ये नहीं लगाया है, ये खोल के रखा हूँ, तो इसका हमको आवश्यकता भी तो नहीं है। हम आप लोगों को बताता हूँ कैसे मैं ठीक करूँगा। ठीक है ना, आप लोग देखिए क्या करूँगी, हटा दो एक सेकेंड। तो पहले तो मैं बोर्ड को निकाल लूँगी। ठीक है ना, ये 2 नट लगा के मैं रखा हूँ समय बचाने के लिए। ये देखिए, तो इधर इसको मैं खोल लूँगी, इसको भी खोल लूँगी। इसके पहले मैं बहुत कीबोर्ड ऐसे ठीक करके दिया हूँ इस मॉडल पे ही, लेकिन आप लोगों को मैं दिखाया नहीं है, इसलिए आप लोग जानते नहीं हो शायद। तो मैं पहले बोल देता हूँ मैं करूँगा क्या। ठीक है ना, पहले तो हमारे पास ये IC जो है अब तो नहीं है, था लेकिन अभी नहीं है, तो इसके बिना हम कैसे रिपेयरिंग करेंगे, इसको आउटपुट भी लाएंगे। ठीक है, अभी मैं आपको चेक कर सकता हूँ, आउटपुट इधर से नहीं निकल रहा है। ठीक है ना, आपको मैं बताता हूँ अभी रुक, नहीं, आप लोगों को मैं चेकिंग कैसे करूँगा। ये लाइन भी चला गया, सॉरी दोस्तों, थोड़ी देर के ब्रेक लेना पड़ेगा, लाइन पहले आएगा उसके बाद काम करेंगे। ठीक है, तो थोड़ा सा मैं डिटेल दे रहा हूँ। ये जो है, ये जो पोर्ट है, हम क्या करेंगे, इस पोर्ट को निकाल लेंगे पहले, क्योंकि हमारे पास ये IC नहीं है, ये जो IC था ये नहीं है। ठीक है, इसलिए हम क्या करेंगे, इसको पहले निकालेंगे। ये जो पॉइंट है मेरा सॉकेट है, इसको मैं निकालूंगी पहले। निकाल के ये जो IC के साथ, मेरे ऑडियो IC के साथ इसको मैं जोड़ दूंगी। ठीक है ना, ऐसे करके जोड़ूंगी। और इसको निकलना क्या ज़रूरी क्या है, क्यों है, वो भी बताता हूँ मैं। अब जब ये जो अभी इधर
क्या बोलते जैक जैक जब घुसाएंगे अंदर, ठीक है ना, तो इधर ये और ये दो ट्रिगर है, ठीक है ना, ये दो ट्रिगर है, अब देख सकते हो ये ट्रिगर है, ये आउटपुट है, ठीक है ना, ये दो आउटपुट RL, ठीक है ना, ये दो आउटपुट RL है, और ये ग्राउंड, ठीक है, ये ग्राउंड है, और इसका ये दोनों भी अभी ग्राउंड है, ठीक है। तो ये देखिए ये जो है ये दो, ये दोनों पिन है हमारे, क्या बोलते हैं उसको, ट्रिगर का, ठीक है, वो जो अंदर ट्रिगर होता है ना, ऐसे जब घुसाएंगे, ये जो जैक घुसाएंगे तब वो वाला ऐसे इधर ये जो ऑडियो ऐसे ये बंद हो जाएगा, और इधर से आउटपुट निकलना चालू हो जाएगा, इधर से आउटपुट निकल के इधर से आउटपुट आप लोगों को मिल जाएगा। लेकिन अभी हमारे पास यही ऐसे नहीं है, तो हम इधर से इसका आउटपुट लेके हम इधर डाल देंगे, ठीक है ना, इधर डाल देंगे। तो इसके लिए हम थोड़ा सा एक ट्रिक लगाएंगे, इसको खोलेंगे, खोल के उसके बाद आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। फुल वीडियो आप लोग देखिए कैसे मैं क्या करता हूँ, ठीक है ना, और थोड़ी देर रुक जाइए, मेरे पास अभी तो बिजली चला गया है, ठीक है, मैं पॉज करूँगी अभी। तो बिजली भी आ गया, तो ये इसको निकलने के लिए एक चीज़ चाहिए मेरे को, ये है डिसोल्डरिंग विक और आयरन चाहिए, ठीक है ना। तो मैं इसको निकालूंगी, निकलते आप लोगों को दिखाता हूँ। अच्छा, एक काम करता हूँ, मैं थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो जाएगा, मैं थोड़ा सा पॉज करूँगी। तो दोस्तों देख सकते हो, एक चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, मैं सब काम कर लिया हूँ, लेकिन और एक बात, मेरे वीडियो ये इसका जो प्रॉब्लम था, इसका मैं वीडियो ऑलरेडी बना दिया था, लेकिन गलती से मेरे से डिलीट हो गया, ठीक है। तो मैं अभी अब लोगों को समझा दे रहा हूँ, अभी खोल के तो नहीं बता सकते, ठीक है। अब किया है, साउंड तो पहले तो नहीं आया था, ठीक है, मैं बोला था इस आईसी से साउंड हम लोग लेके इधर आउटपुट देंगे, ठीक है ना। तो ऐसे ही तो आईसी तो ऐसे बोलते हैं, जो स्पीकर जो है ये तो बजेगा, ठीक है ना, लेकिन हम लोगों का जो प्रॉब्लम है, ये इसका आवाज़ इधर से नहीं निकलेगा, ठीक है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, अभी इसको वायरिंग करेंगे, ठीक है। वायरिंग अभी तो कर लिया है, लेकिन ये देखिए इधर कैसे क्या किया है, इधर हम लोग एक काम किया है, इसको काट के एक लाइन इधर को लेके आया है, और दूसरी लाइन स्पीकर पे गया है, ठीक है ना। ये ट्रिगर के लिए, जब इधर क्या बोलते हैं जैक घुसाएंगे तो ये बंद हो जाएगा ये स्पीकर, ठीक है ना। और इससे ही हम लोग आउटपुट ले लिया है, ये देखिए इधर से देखिए आउटपुट हम लोग इधर से ही ले लिया है, इधर से एक तार को हम लोग इधर से इधर जम्पर मार दिया है, और माइनस को हम नीचे से इसका जो माइनस ग्राउंड था, इसका ओरिजिनल वाला ग्राउंड वही ले लिया है, ठीक है ना। ऐसे कनेक्शन किया है, और किसी को अगर क्या बोलते हैं उसको समझ में नहीं आया तो कमेंट कर सकते हो आप लोग, ठीक है ना। थैंक यू।